चिंटू एक समझदार बंदर आंखों में चमक लिए बैठा है। चिंटू हर सुबह जामुन का स्वाद लेते हुए नदी के किनारे बैठता और मछलियों की फुर्तीली चाल देखता। हवा में जामुन की मीठी खुशबू घुली रहती और पक्षियों की चहचहाहट माहौल को संगीतमय बना देती। नदी के पानी में हलचल होती रहती, जहां से कभी कभी भोलू, एक बड़ा मगरमच्छ, बाहर झांकता था। उसके चेहरे पर भोलेपन की झलक थी, पर आंखों में चालाकी की चमक छुपी थी। चिंटू आराम से बैठा है। ए बंदर भाई, तुम्हारा नाम क्या है? मैं तुम्हारा दोस्त बनना चाहता हूँ। नदी से भोलू ने आवाज लगाई। मेरा नाम चिंटू है। और तुम कौन हो नदी के राजा? मैं भोलू हूँ, इस नदी का मगरमच्छ। चलो दोस्ती करते हैं। तुम मुझे जामुन दो और मैं तुम्हें नदी के उस पार की सैर कराऊंगा। चिंटू ने संदेह से उसे देखा, मगर एक जामुन नीचे फेंक दिया। भोलू ने जामुन चखा और मुस्कुराकर बोला, वाह, ऐसा स्वादिष्ट जामुन मैंने कभी नहीं खाया। भोलू इंतजार कर रहा है, जबकि चिंटू जामुन तोड़ रहा है। कुछ ही दिनों में दोनों की दोस्ती गहराने लगी। भोलू रोज चिंटू को अपनी पीठ पर बैठाकर नदी के पार ले जाता, जहां नए फल और रंग बिरंगे पक्षी मिलते। मगर चिंटू के मन में हमेशा एक हल्का सा शक बना रहता। कहीं ये पंचतंत्र की कहानी जैसा कोई धोखा तो नहीं? वह खुद से सोचता। भोलू की पत्नी गंगा था उसके पास बैठी है, आंखों में लालच की चमक है। ये जामुन तुम हर दिन कहाँ से लाते हो? गंगा था ने पूछा। मैं एक समझदार बंदर चिंटू से दोस्ती कर चुका हूँ, वो मुझे जामुन देता है। भोलू ने जवाब दिया। अगर वह बंदर इतने मीठे जामुन खाता है तो उसका दिल कितना स्वादिष्ट होगा। उसे मेरे लिए पकड़ लाओ। गंगा था ने अपनी इच्छा जाहिर की। भोलू का मन दुविधा में था, पर आखिरकार वह मान गया। चिंटू पेड़ की डाली पर बैठा है और भोलू किनारे पर मुस्कुरा रहा है। दोस्त, आज मेरी पत्नी गंगा तुमसे मिलना चाहती है। वह तुम्हारे लिए खास मछली पकाएगी। मेरी पीठ पर बैठो, मैं तुम्हें अपने घर ले चलता हूँ। चिंटू को शक होता है, लेकिन वह चाल समझने के लिए तैयार हो जाता है। नदी के बीच पहुंचकर भोलू अचानक कहता है, चिंटू, सच तो यह है कि मेरी पत्नी तुम्हारा दिल खाना चाहती है। अब तुम बच नहीं सकते। चिंटू डर के बावजूद मुस्कुराता है और कहता है, अरे भोलू, तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मेरा दिल तो पेड़ पर ही छूट गया है। चलो वापस चलते हैं, मैं उसे ले आता हूँ। चिंटू तेजी से पेड़ पर चढ़ गया है और भोलू नीचे से देख रहा है। भोलू, तुम्हें क्या लगा मैं अपना दिल पेड़ पर छोड़ दूंगा? तुम्हारी चाल समझ में आ गई थी। अब कभी मेरे पास मत आना। भोलू को अपनी मूर्खता पर गुस्सा आता है। वह नदी में लौट जाता है। चिंटू उसे देखते हुए ऊपर से कुछ जामुन फेंकता है। ये लो, आखिरी बार जामुन खा लो। यह पंचतंत्र की कहानी का सबक है कि लालच हमेशा हारता है। भोलू अकेला बैठा है और चिंटू पेड़ पर मुस्कुरा रहा है। कुछ दिनों बाद भोलू फिर से आता है, उदास चेहरा बनाकर। चिंटू, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। मैं सच में तुम्हारा दोस्त बनना चाहता हूँ। गंगा भी माफी मांगना चाहती है। चिंटू नीचे देखकर कहता है, भोलू, पंचतंत्र की कहानी हमें सिखाती है कि धोखे की दोस्ती कभी सच नहीं होती। अब दूसरी बार मौका नहीं दूंगा। या